बच्चों, आज सीखेंगे 20 कंस्ट्रक्शन रिसाइकिल नेम, 20 बड़े और ताकतवर कंस्ट्रक्शन रिसाइकिल के नाम प्यारे प्यारे पिक्चरों के साथ। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। ये देखो बच्चों, एक्सवेटर EXCAVATOR। एक्सवेटर को हिंदी में उत्खनक कहते हैं। इससे जमीन में गड्ढे या मिट्टी हटाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये देखो बच्चों, बुलडोजर BULLDOZER। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये मिट्टी, मलबे, पत्थर को आगे ढकेलने का काम करता है। ये देखो बच्चों, व्हील लोडर WHEELLOADER। व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। इसका प्रयोग मिट्टी और रेत उठाने के लिए किया जाता है। ये देखो बच्चों, क्रेन CRAN। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। इससे भारी सामान को उठाकर ऊपर या नीचे रखा जाता है। ये देखो बच्चों, डंप ट्रक DUMP TRUCK। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। इससे रेत, मिट्टी और पत्थर धोने का काम किया जाता है। ये देखो बच्चों, फॉर्कलिफ्ट FORKLIFT। फॉर्कलिफ्ट को हिंदी में फॉर्कलिफ्ट कहते हैं। ये भारी सामान को उठाकर गोदामों में सरियाकर रखता है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट पंप CONCRETE PUMP। कंक्रीट पंप को हिंदी में कंक्रीट पंप कहते हैं। ये जरूरत के अनुसार ऊंचे स्थानों पर मिश्रण कंक्रीट को पहुंचाने का काम करता है। ये देखो बच्चों, लोडर मशीन LOADER लोडर मशीन को हिंदी में भारत मशीन कहते हैं। इससे मिट्टी, बजरी, पत्थर, मलबा जैसे सामानों को लोड किया जाता है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट मिक्सर CONCRETMIXR। कंक्रीट मिक्सर को हिंदी में कंक्रीट मिक्सर कहते हैं। इससे पानी, सीमेंट, रेत, बालू को मिश्रण तैयार किया जाता है। ये देखो बच्चों, रोड लोडर ROAD ROLLER। रोड लोडर को हिंदी में रोड लोडर कहते हैं। इसे सड़क को दबाकर समतल बनाया जाता है एवं चिकना किया जाता है। तो बच्चों, टावर क्रेन TOWERCRAN। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। इसका प्रयोग ऊंची इमारत बनाने के लिए किया जाता है। ये देखो बच्चों, मोटर ग्रेड MOTORGRAD। मोटर ग्रेड को हिंदी में मोटर ग्रेड कहते हैं। इससे मिट्टी, बजरी एवं अन्य सामग्री को खुरचकर फैलाया जाता है। ये देखो बच्चों, ट्रेंचर TRENCHER। ट्रेंचर को हिंदी में ट्रेंचर कहते हैं। इसका प्रयोग नींव के समय खाई खोदने के लिए किया जाता है। ये देखो बच्चों, पेवर मशीन PAVERMACHINE। पेवर मशीन को हिंदी में पेवर मशीन कहते हैं। इससे सड़क पर डामर बिछाने का काम किया जाता है। ये देखो बच्चों, रोड स्वीपर ROADSWEEPER। रोड स्वीपर को हिंदी में रोड स्वीपर कहा जाता है। ये सड़क के किनारों से धूल एवं कचरे को हटाने का काम करता है। ये देखो बच्चों, स्किड स्टीयर लोडर SKIDSTERLOADER। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। ये छोटी जगहों में आसानी से काम करती है। ये देखो बच्चों, कॉलर बुलडोजर CRAWLERBULLDOZER। कॉलर बुलडोजर को हिंदी में कॉलर बुलडोजर कहते हैं। इसमें पीछे की तरफ रीपर लगा रहता है जो खोदने का काम करता है। ये देखो बच्चों, फाइल ड्राइवर PILETRIVER। फाइल ड्राइवर को हिंदी में फाइल ड्राइवर कहते हैं। इससे नींव के समय खंभे गाड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये देखो बच्चों, वाटर ट्रक WATERTRUCK। वाटर ट्रक को हिंदी में पानी का टैंकर कहा जाता है। इसका इस्तेमाल धूल कम करने या पानी पहुंचाने के लिए किया जाता है। ये देखो बच्चों, एक्सप्लोटर मिक्सर ASPAJLDMIXER। एक्सप्लोटर मिक्सर को हिंदी में एक्सप्लोटर मिक्सर कहते हैं। ये
सड़क बनाने के लिए डामर तैयार करने का काम करता है। तो बच्चों, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। बच्चों, रिपीट अगेन 20 कंस्ट्रक्शन साइकिल्स नेम। एक बार फिर से कंस्ट्रक्शन साइकिल के बारे में सीखेंगे, हिंदी और इंग्लिश में। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। ये देखो बच्चों, एक्सवेटर EXCAVATOR। एक्सवेटर को हिंदी में उत्खनक कहते हैं। इससे जमीन में गड्ढे या मिट्टी हटाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये देखो बच्चों, बुलडोजर BULLDOZER। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये मिट्टी, मलबे, पत्थर को आगे ढकेलने का काम करता है। ये देखो बच्चों, व्हील लोडर WHEEL व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। इसका प्रयोग मिट्टी और रेत उठाने के लिए किया जाता है। ये देखो बच्चों, क्रेन CRAN क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। इससे भारी सामान को उठाकर ऊपर या नीचे रखा जाता है। ये देखो बच्चों, डंप ट्रक DUMP ड्रम ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। इससे रेत, मिट्टी और पत्थर धोने का काम किया जाता है। ये देखो बच्चों, फॉर्कलिफ्ट FORKLIFT फॉर्कलिफ्ट को हिंदी में फॉर्कलिफ्ट कहते हैं। ये भारी सामान को उठाकर गोदामों में सरियाकर रखता है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट पंप CONCRETE PUMP कंक्रीट पंप को हिंदी में कंक्रीट पंप कहते हैं। ये जरूरत के अनुसार ऊंचे स्थानों पर मिश्रण कंक्रीट को पहुंचाने का काम करता है। ये देखो बच्चों, लोडर मशीन LOADER MACHINE लोडर मशीन को हिंदी में भारत मशीन कहते हैं। इससे मिट्टी, बजरी, पत्थर, मलबा जैसे सामानों को लोड किया जाता है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट मिक्सर CONCRETMIXR कंक्रीट मिक्सर को हिंदी में कंक्रीट मिक्सर कहते हैं। इससे पानी, सीमेंट, रेत, बालू को मिश्रण तैयार किया जाता है। ये देखो बच्चों, रोड लोडर ROAD रोड लोडर को हिंदी में रोड लोडर कहते हैं। इसे सड़क को दबाकर समतल बनाया जाता है एवं चिकना किया जाता है। तो बच्चों, टावर क्रेन TOWERCRAN टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। इसका प्रयोग ऊंची इमारत बनाने के लिए किया जाता है। ये देखो बच्चों, मोटर ग्रेड MOTORGRAD मोटर ग्रेड को हिंदी में मोटर ग्रेड कहते हैं। इससे मिट्टी, बजरी एवं अन्य सामग्री को खुरचकर फैलाया जाता है। ये देखो बच्चों, ट्रेंचर TRENCHER ट्रेंचर को हिंदी में ट्रेंचर कहते हैं। इसका प्रयोग नींव के समय खाई खोदने के लिए किया जाता है। ये देखो बच्चों, पेवर मशीन PAVERMACHINE पेवर मशीन को हिंदी में पेवर मशीन कहते हैं। इससे सड़क पर डामर बिछाने का काम किया जाता है। ये देखो बच्चों, रोड स्वीपर ROADSWEEPER रोड स्वीपर को हिंदी में रोड स्वीपर कहा जाता है। ये सड़क के किनारों से धूल एवं कचरे को हटाने का काम करता है। ये देखो बच्चों, स्किड स्टीयर लोडर SKIDSTERLOADER स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। ये छोटी जगहों में आसानी से काम करती है। ये देखो बच्चों, कॉलर बुलडोजर CRAWLERBEULLDOZER कॉलर बुलडोजर को हिंदी में कॉलर बुलडोजर कहते हैं। इसमें पीछे की तरफ रीपर लगा रहता है जो खोदने का काम करता है। ये देखो बच्चों, फाइल ड्राइवर PILETRIVER फाइल ड्राइवर को हिंदी में फाइल ड्राइवर कहते हैं। इससे नींव के समय खंभे गाड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये देखो बच्चों, वाटर ट्रक WATERTRUCK वाटर ट्रक को हिंदी में पानी का टैंकर कहा जाता है। इसका इस्तेमाल धूल कम करने या पानी पहुंचाने के लिए किया जाता है। ये देखो बच्चों, एस्फोटर मिक्सर
EXPAGLDMIXER एक्सप्लोटर मिक्सर को हिंदी में चॉकलेट मिक्सर कहते हैं। ये सड़क बनाने के लिए डामर तैयार करने का काम करता है। तो बच्चों, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।